अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल मानी बर्ड्स पॉइंट। बढ़िया से होगा आपको, लेकिन खाली वो थंबनेल वाला काम ही बहुत काम है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस अभी मैं मौजूद हूँ E11 वाले सेटअप पे। तो आपको यहाँ की अपडेट देता हूँ। सबसे पहले यार अभी मैं आया हूँ, उसके साथ का पार्टनर था वो गायब है, लेकिन ये था रेनबो वर्किंग वाला। उसके बाद जी कॉकटेल का जोड़ा है, इधर ब्रीडर जोड़ा है, बड़ा आउट क्लास क्रीम कॉकटेल का यंग पेयर है, 2 दफ़ा ब्रीड कर चुका है। इस पोर्शन में उसको डाल दिया। यहाँ कुछ मैं आपको अपडेट देता चलूँ। यहाँ पे रॉयल टेडी सारे के सारे ख़त्म कर दिए। रॉयल टेडी यहाँ से चले गए सारे। मैं आपको बताऊँगा किधर गए हैं, सारी डिटेल दूँगा लेकिन अगली वीडियो में। आज की वीडियो में यहाँ पे सारा टोटल डैनिश लगा दिए और साथ में कुछ उस्ताद महर असद वाले महरों वाले कबूतर लगा दिए। ठीक है जी, ये क्वालिटी कबूतर के आपके सामने है सर। ये सर 10,000 रुपये का एक बर्ड है। ठीक है, ये चेक करें सर, ये 2 जोड़े उस्ताद महर असद वाले। ये चेक करें, उस्ताद चौधरी सफ़ी मोहम्मद भट्टी वाली मादी है और उस्ताद महर असद वाला नार है। इधर से आपको सही नज़र नहीं आ रहा होगा, धूप पड़ रही है, मैं इधर से आपको दिखा देता हूँ। मादी की क्लास चेक करें आप, कितनी आउट क्लास मादी है। भाई टोटल डैनिश लगा दिया। 2 जोड़े मैकपाई के हैं, बाकी सारे जोड़े वाइट के। ये एक बैठा है एजेड है थोड़ा, इसका अकेला ही है बस। तो प्रोग्रेस में आपको दिखा देता हूँ। नए पिंजरे बनाए हैं भाई, यहाँ पे जो लगे हुए थे छोटे छोटे, इनको हटा के ये बना दिए। अभी इंशाल्लाह इनकी ब्रीड आना शुरू हो तो फिर इनको भी हटा के इसी तरह पोर्शन केजेस में बनाएंगे। यहाँ पे आप चले चलें तो ये एक मैकपाई का बच्चा निकला है भाई, ब्लैक मैकपाई डैनिश। यहाँ पे ब्लैक मैकपाई के 2 बच्चे यहाँ पे लेइंग आई हुई है और कुछ दिनों में 2-3 दिन में इंशाल्लाह इसके ये बच्चे आ जाएंगे। सर अभी सबसे पहले ऐसा करते हैं कि आपको मुर्गियाँ दिखाई देता हूँ। यार ये मुर्गियाँ जो हम लेके जा रहे हैं, गोल्डन हैवी बफ, गोल्डन हैवी बफ, गोल्डन हैवी बफ, 2 पीस गोल्डन हैवी बफ, 1 पीस ब्लैक बफ, कुछ एक मुर्गा है गोल्डन मिस्री का और एक मुर्गी है उसके साथ, एक पेयर है टोटल वो। एक पेयर वाइट जैपनीज़ का, एक असील काली मुश्की मादी, एक असील अमरोही मादी और एक अदद उसका सबराइड का पीस है, मुर्गा है, और एक अयाम से मानी की मुर्गी है। ये कुछ पीस है। तो अभी ऐसा करते हैं, इनको तो हम देख ही लेंगे घर पहुंच के, आपको घर जाके दिखाऊंगा। ये भी यहाँ से हम अपने घर की तरफ लेके जा रहे हैं। अभी जो थोड़े बहुत यहाँ के काम है वो निपटाते हैं पहले, उसके बाद आपसे मिलते हैं इनको इनके पैकिंग के टाइम। अच्छा तो यार गाइस अभी मैं आ चुका हूँ अपने घर पे, घर वाले सेटअप पे। यार ये क्लिप मैं बना रहा हूँ कोई तकरीबन 2 से 3 दिन बाद। ठीक है, पिछले जो क्लिप थे वो 2-3 दिन पहले के थे। अब आपको यहाँ की अपडेट दे देता हूँ और साथ जो मुर्गियाँ हैं वो आपको दिखा देता हूँ मुर्गियों का क्या बना। इधर चले तो यार ये देखने पहले गोल्डन बफ मुर्गियाँ हैं, खाली इनका मुर्गा आएगा तो ये बंद हो जाएंगी, अभी खुली हुई हैं। एक मुर्गा दो मुर्गियाँ ये हैं। वो हमारी अपनी पुरानी पीली वाली मुर्गी कड़ुक बैठी हुई है। इधर जो काली मुर्गी भी कड़ुक हो गई थी दोबारा, तो वो हमने दे दिए होंगे। वो शोर बहुत करती है यार, उसकी वजह से भी सारे मुर्गियाँ सब शोर करते हैं। इस तरफ आ जाएं तो इनका शौक करें जी। इसीलिए वो अमरोही मादी है, ये अपने घर की मियाँ वाली की मादी, ये मियाँ वाली का अपना नार, वो पीछे एक मियाँ वाली की मादी, और ये शुरू हो गया है। 3 मुर्गियाँ 1 मुर्गा। ये काला पट्ठा तैयार हुआ है यार, बड़ा आउट क्लास। ये काली मुर्गी इसके लिए रखी है, लेकिन यार इसका रोला पता है क्या, लड़ती है मुर्गों के साथ, आउट क्लास किस्म है।
इसके साथ लड़ती, उसके लड़ती, उसके साथ उसके तो किल है, उसके साथ लड़ी है, उसने उसके कान पे मारी है, कान के बचे तो होगी है कान की, लेकिन कान ज़रा साइड से फट गया था, खून निकल रहा था। सब राइट है यार, माशाल्लाह दोबारा अंडा आ रहा है, गोल्डन टू सिल्वर सब राइट है। ये मेरा अपना था, ये उस दिन आए हैं डबल कल की वाले, देख चीज़ आपके सामने। इसकी मुर्गी ढूंढ रहे, इससे समझ नहीं आ रही कौन सी मुर्गी लगाऊं, मेरा दिल जा रहा है मिली फ्लावर की लगा दो। ये कुछ सीन है यार मुर्गियों का। हाँ यार वो दिखाता हूँ आपको यार, ये देखें, ये गोल्डन सिल्की, ये बैठा हुआ है, इसके पीछे है ब्लैक सिल्की, वो पीछे घुसा हुआ ब्लैक सिल्की, बल्कि मैं ऐसा करता हूँ ले जाता हूँ। ये आ रहा है यार का जोड़ा यार, ये भी घर का निकला हुआ तैयार हो रहा है, ठीक है। ये मुर्गा ये मुर्गी इंशाल्लाह फिर तैयार हो जाएंगे यार। ये बड़ा सामान इकट्ठा हो गया, दानों का, दानों के बर्तन, पानी के बर्तन, ये वो फला जला, वही दवाइयाँ यार, ये मैं आपको दवाइयाँ दिखा दूँ, जो ज़रूरी दवाइयाँ होती हैं मैंने रखी हुई हैं इसमें। एंड्रोसिम रखी हुई है, एंटीबायोटिक है, फ्लैजिल रखी हुई है, पाकिस्तान में हर चीज़ का हल है यार। ये पाउडर है आँखों का, ठीक है, आँखों का पाउडर है, और उल्टी साइड से पकड़ा हुआ है। सिरिंजे वरिंजे एंडी क्योर है, रानी खेत के सिलसिले में, क्योंकि गर्मियाँ आ गई हैं ना यार, एहतियात इलाज से बेहतर है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है, कोई बंदा के अंदर सुस्त हुआ। ये एनके हैं यार, मुर्गियों की अंडे ना पिए, मुर्गों के बाल ना खाएं। और किधर गया ब्लैक सिल्की, हो रहा है मेरे ब्लैक सिल्की प्योर सिल्की हैं, ब्लू ईयर 5 फिंगर, ठीक है, 5 उंगलियां, नीले कान। मंदिर की बात तो इनकी जो टांग के ऊपर वाला हिस्सा है ना, बड़ा बाल टांग, तो वो भी सारी ब्लू शेड आ रहा है वहाँ पे। ये सॉरी एक पीस जो है ना ये स्प्लैश में है, गोल्डन में नहीं है। इन दोनों का सारा मुझे समझ नहीं आ रही, ये दोनों मुर्गियाँ हैं, ठीक है, ऐसे ऐसा बड़ी तो हो रही हैं, ये नहीं समझ में आ रही इनके साथ क्या लगाऊँ, वो स्प्लैश का पीस लगाऊँ या ब्लैक का पीस लगाऊँ। तो बाकी इधर कबूतर होते थे यार, असल में मसला ये मुर्गियाँ ज़्यादा हो गई। पहले ये था मुर्गियाँ पूरे दिन खुली रहती थी, जब इनको खोलना होता है इनको बंद करना होता है। असीलों को खोलता हूँ, इनको बंद करता हूँ, इनको बंद करना होता है, इस वजह से दरवाज़ा बंद करना होता है, तो कबूतर अंदर नहीं आ सकते, तो कबूतर मैंने अंदर पिंजरे में छोड़े। अंदर वाले पिंजरे के हवाले से आपके पास अलग वीडियो आएगी, ठीक है, इसमें मैं इसकी सेटअप की पूरी एक अपडेट दे दूँगा, ठीक है। तो अभी आज की वीडियो में मेरे हिसाब से इतना ही होना चाहिए, तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी के लिए इजाज़त दें।